पानी ऐसा लग रहा है कि घुट घुट करके पी रहा है खपा एकदम। आवाज मारी जा रही है एकदम टकाटक टकाटक टकाटक, एकदम बहुत ज्यादा आवाज मार रहा है वो। हेलो गाइस, तो आज हमारे वर्कशॉप में आई थी अल्टो 2005 वेरिएंट, ठीक है। 2005 मॉडल का हमारे पास अल्टो कार आई थी। कस्टमर का कहना था कि गाड़ी का जो अल्टरनेटर है उसके बेल्ट से और उसके पुल्ली से कुछ नॉइज आ रहा है। ऐसा किसी मिस्त्री ने चेक करके उसको बताया है और वो टाइम मिलने पे हमारे वर्कशॉप में आया और हमारे वर्कशॉप में आके हमें ऐसा कुछ बोल रहा है कि भैया देखो कि कार में कुछ साउंड आ रहा है। मैं किसी से पूछा तो वो मुझे बोला कि अल्टरनेटर के पुल्ली का आवाज है, ठीक है। तो हमने उसको डायग्नोस किया, पूरा देखे अच्छे से। वो आवाज पुल्ली का, कोई पुल्ली का आवाज नहीं था। शुरू में मुझे लगा कि किसी मिस्त्री ने देखा तो पुल्ली का हो सकता है, तो मैं अच्छे से